For more videos, please subscribe the Technique channel. And to get updates, press the bell icon. हाय गाइस, ये मेरी लास्ट वीडियो है CNC प्रोग्रामिंग पे बाय यूजिंग जी कोड्स एंड एम कोड्स। इसके बाद की जो वीडियोस होंगी वो APT प्रोग्रामिंग पे होंगी। सो आपको कोडिंग में जो भी डाउट्स है या फिर कोई भी सजेशंस है मेरे वीडियोस को लेके, तो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए। हाय गाइस, दिस इज़ आवर फोर्थ पार्ट. In this video, we are going to discuss how to write a CNC program for a lathe machine. And in this video, we are going to discuss about the stock removal cycle. Okay. So stock क्या होता है basically? It is a raw material size. रॉ मटेरियल की साइज़ होती है, उससे हमें अपने फिनिश प्रोडक्ट को निकालना या हमें फिनिश प्रोडक्ट तक मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म करना होता है. We have the stock size as 130 mm and 60 mm means the required part is 10 mm minus in dimensions of stock. Okay, so as we are using a lathe machine, we are using a single point cutting tool T001. Spindle speed we are selecting 800 rpm and feed rate is 0.5 mm per revolution. We are using absolute mode and diameter format for writing the program. Diameter format means we have to mention the diameter of the job. Okay, so let's start the program. The first block will be N005 G90. This is code for absolute mode. G95 is feed in mm per revolution. G21 it is a code for metric system. As it is a lathe program, there are some code changes in this program. Okay, the spindle speed is 800 rpm, feed rate 0.5 mm per revolution. T001 is your single point cutting tool and M03 is for spindle on and in the end of the block. Here we are numbering the positions of our tool. This is the first position, second, third, fourth, fifth, sixth, and as this tool travels with respect to the finished perimetry, we are numbering the positions. Okay, this is our stock size and this is our first position. Then in this program अपने एक्सिस भी इसमें चेंज होंगे. जो वर्टिकल वाला एक्सिस है वो अपना एक्स एक्सिस बन जाएगा और जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है वो जेड एक्सिस बन जाएगा. Okay, then next block will be G00 X0 Z02 M07 and end of the block. G00 X0 Z02 means our tool will rapidly travels to the first position but 2 mm apart or 2 mm away from the first position. Okay, because we are entering as a Z02 and this horizontal axis is our Z axis. Okay, the first position means here X0 and Z0 and we are on the coolant by M07. तो अब हमें यहाँ पे स्टॉक रिमूवल करना है. ओके, तो इसे हम दो पार्ट्स में करेंगे, रफिंग कट्स और फिनिशिंग कट्स. और रफिंग साइकिल और फिनिश साइकिल, इन दोनों साइकिल में हम ये स्टॉक रिमूव करेंगे. ओके, हमारा नेक्स्ट ब्लॉक कुछ ऐसे बनेगा. फिर N015 G71 इट इज़ अ कोड फॉर मटेरियल रिमूवल एंड टर्निंग और स्टॉक रिमूवल एंड टर्निंग. U एंड देन कम्स R. ओके, ये U एंड R क्या होता है? U जो है वो है डेप्थ ऑफ कट, मीन्स कितने डेप्थ से अपना टूल हर टाइम मटेरियल रिमूवल करता जाएगा. तो हम यहाँ पे 2 mm से हर टाइम अपना टूल रफिंग कट्स लेते जाएगा और उसके लिए रिलीफ R इज़ फॉर रिलीफ हम 1 mm की उसको दे रहे हैं. सो लेकिन ये कब तक 2 mm रिमूव करते जाएगा, तो उसके लिए हमें कुछ तो लिमिट्स देने पड़ेंगे. तो अगेन N020 G71 अगेन मटेरियल रिमूवल एंड टर्निंग. फिर एक टर्म आती है P
एंड क्यू। पी एंड क्यू जो है वो मैं लास्ट में बताऊंगा, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। देन उसके बाद आता है यू एंड डब्ल्यू, देन एंड ऑफ द ब्लॉक। अब यू और डब्ल्यू क्या है? यू और डब्ल्यू मीन्स हमें फिनिशिंग साइकिल के लिए कुछ तो मटेरियल रखना होगा। सब मटेरियल हम रफिंग में ही नहीं निकालेंगे। जो फिनिशिंग में हम कितना मटेरियल रखेंगे? 0.5 इन एक्स एक्सिस एंड 0.5 इन जेड एक्सिस और इन जेड डायरेक्शन। ओके, सो जब भी हमारा मटेरियल 2 mm निकालते जाएगा तो वो 0.5 mm अपनी रिक्वायर्ड पेरीमीटर पे छोड़ देगा हर टाइम, जो हमें फिनिशिंग साइकिल में मशीनिंग करना है। ओके, और पी एंड क्यू जो है वो है कौन से ब्लॉक से कौन से ब्लॉक तक, मीन्स फ्रॉम ब्लॉक, पी मीन्स फ्रॉम ब्लॉक एंड क्यू मीन्स टू ब्लॉक। अभी कौन से ब्लॉक से कौन से ब्लॉक तक ये मशीनिंग ऑपरेशन कंटिन्यू होते जाएगा वो हमें पी एंड क्यू में लिखना है। ओके, सो वो हम लास्ट में देखेंगे क्या है। अभी नेक्स्ट ब्लॉक क्या है? N025 G01 G42, it is a code for nose radius compensation and Z-10। अभी हम जो भी कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे देंगे वो पूरा मशीनिंग नहीं होगा, उससे हमें 0.5 mm एक्स और जेड डायरेक्शन दोनों में बचा हुआ रहेगा, जिसे हम फिनिशिंग साइकिल में यूज़ करेंगे। तो G71 कोड से कंट्रोल को ये पता चलेगा कि आगे जो भी कोऑर्डिनेट्स हम देंगे उससे 0.5 mm हमें वो पार्ट पे छोड़ देना है। ओके, तो P हमारा फ्रॉम ब्लॉक मीन्स कहाँ से स्टार्ट होगा ये मटेरियल रिमूवल साइकिल, तो 25 वाले ब्लॉक से हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे एंड ऑफ ब्लॉक 25 से स्टार्ट करेंगे, लेकिन कहाँ तक करेंगे ये हमें पूरे कोऑर्डिनेट्स देने के बाद जो ब्लॉक नंबर आएगा वो ब्लॉक नंबर हमें क्यू में देना होगा। सो नेक्स्ट ब्लॉक विल बी N030 SX16 एंड ऑफ द ब्लॉक। अभी हमें सिर्फ यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स देते जाना है। पहला क्या दिया? Z-10 मीन्स 1 to 2 हमारा टूल ट्रैवल करेगा, फिर उसके बाद X16, तो टूल 2 से 3 तक आएगा। ओके, सो अभी हमें सिर्फ वी हैव टू गिव द कोऑर्डिनेट्स टू द कंट्रोलर। सो नेक्स्ट कोऑर्डिनेट विल बी X20 and Z-12 end of the block. By this our tool will perform this chamfering operation, लेकिन वो हर टाइम 0.5 mm मटेरियल छोड़ते जा रहा है, ये हमें ध्यान में रखना है, और वो 0.5 mm हमें फिनिशिंग साइकिल में निकालना होगा। सो ये हम अब रफिंग साइकिल परफॉर्म कर रहे हैं। एंड नेक्स्ट ब्लॉक विल बी N040 Z-35 and end of the block. Z-35 means our tool will travel from the fourth position to 5th position. Okay, then next block will be N045 G03. It is code for circular interpolation in counterclockwise direction. क्योंकि हमारे टूल अभी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव होगा टू परफॉर्म दिस कर्व और टू प्रोड्यूस दिस आर्क G03 X30 and Z-40. We have to give the end coordinates of that arc. Okay, X30 and Z-40. And what is the radius? We have to mention that radius R05. Okay, then end of the block. Then again next block will be N050 G01. अभी फिर से हमें सर्कुलर इंटरपोलेशन को निगलेक्ट करके लीनियर इंटरपोलेशन में आना है बाय द कोड G01, देन
-70 end of the block, z -70 end of the block. Okay, so by this code our tool will move from 6 to 7 position. Then next block will be n055 x50 z -80 and again end of the block. By this code our tool will travel from 7 to 8th position. Okay, then next block will be n060 z -130 and end of the block. Z -130 means now our tool will move from 8th position to 9th position. Okay, then again next block will be n065 and x60 end of the block. x60 means now our tool will move from 9th to 10th position. Here all the machining is done. Okay, then our next block will be n070 g00 x62 and z02 एंड ऑफ द ब्लॉक. अभी हमने ये पूरी पेरीफेरी और पेरीमेट्री जो भी है वो हमने पूरी मशीनिंग कर दी. ओके, एंड आवर टूल इज एट x62 and z02 मीन्स अपार्ट फ्रॉम द पार्ट पेरीमेट्री. अभी हम पूरी मशीनिंग यहाँ पे डन हो गई है, तो हम चलते n020 वाले ब्लॉक पे, जिसमें हमने लिखा था कि स्टॉक रिमूवल साइकिल और रफिंग साइकिल फ्रॉम P25 फ्रॉम 25th ब्लॉक टू. अब हम यहाँ पे उस कहाँ तक वो मशीनिंग होगा n70 वाले ब्लॉक तक वो 0.5 mm मटेरियल छोड़ते जाएगा. ओके, अब ये 0.5 mm मटेरियल जो छूटा है वो हमें फिनिशिंग साइकिल में निकालना होगा. तो उसके लिए जो कोड है वो है G70. अब ये कोड है फिनिशिंग साइकिल के लिए G70 एंड यहाँ पे भी P एंड Q एंड एंड ऑफ द ब्लॉक. यहाँ पे P क्या है और Q क्या है, सेम फ्रॉम ब्लॉक टू ब्लॉक. अभी कौन से ब्लॉक से फिनिशिंग ऑपरेशन करना है हमको, 25 वाले ब्लॉक से, क्योंकि वहाँ से हमने कॉर्नर्स दिए और वहाँ से ही 0.5 mm मटेरियल हम छोड़ते आ रहे हैं. ठीक है, तो कौन से ब्लॉक से स्टार्ट करना है, P25 वाले ब्लॉक से स्टार्ट करना है. और कहाँ तक करना है फिनिशिंग ऑपरेशन, तो 70 वाले ब्लॉक तक, N70 ब्लॉक तक. सो जो भी 0.5 में मटेरियल हम ये पूरे N25 से N75 में छोड़ते जाएंगे वो हम एक बार में ही फिनिशिंग ऑपरेशन में उसको रिमूव कर देंगे. ओके, देन आवर नेक्स्ट ब्लॉक विल बी N080. देन सिंपली cancel the cutter compensation by G40. Then M05, the spindle is off and end of the block. Then again N085, M09 coolant off and end of the block. And we have to simply end the program by the code M02 and again end of the block. Okay, so this is the complete program for stock removal.